फ्रेंड्स, आपने अभी जो ये ग्राफ दिखा, ये ग्राफ किस चीज़ का है, क्या आप बता सकते हैं? आपको इसके अंदर 3 तो स्केलर दिख रहे हैं और एक लूप दिख रहा है, ये कौन सा है आप बताइए। आपके पास 5 सेकंड्स है। अपने पास 3 स्केलर होते हैं, 2 लूप्स होते हैं। इसमें आप क्या डिफ्रेंशिएट करोगे? इसमें आप देखो कि फ्लो वॉल्यूम का ग्राफ देखो, उसमें रैंपिंग टाइप का, डिक्रीजिंग टाइप का पैटर्न आ रहा है, तो ये प्रेशर कंट्रोल मोड का ग्राफ है। और एक साइड में आपको कौन सा लूप दिख रहा है? प्रेशर वॉल्यूम लूप आपको दिख रहा है। तो ये प्रेशर वॉल्यूम लूप एक और 3 स्केलर वॉल्यूम, फ्लो और प्रेशर अगेंस्ट द टाइम, तो ये है प्रेशर कंट्रोल मोड का। थैंक्स।